और चलिए अब बात करेंगे अगली बड़ी खबर की। अगली बड़ी खबर आपको बता दें मऊ से है, जहां पर कफ सिरप की तस्करी के मामले पर अखिलेश यादव का वार। बीजेपी की सरकार में कफ सिरप से बचे अखिलेश यादव की ओर से कहा गया, कुछ लोग इसमें मुनाफा कमा रहे हैं। ये वन डिस्ट्रिक्ट वन माफिया स्कीम है, तो अखिलेश यादव की ओर से निशाना साधा गया है। ये वन डिस्ट्रिक्ट वन माफिया स्कीम है। मैं आपसे कहूंगा, अगर खांसी हो, जो देसी दवा है ना, गुड़, सौंठ या अदरक या लौंग, काली मिर्च, उसका इस्तेमाल कर लेना। लेकिन बीजेपी की सरकार में ये जो आ रही है कफ सिरप, इससे बचना। इसलिए बचना कि कुछ लोग इसमें मुनाफा कमा रहे हैं। अभी तो स्कीम चल रही थी वन डिस्ट्रिक्ट वन माफिया। ये ओडीओपी नहीं है, ODOM है। ये वन डिस्ट्रिक्ट वन माफिया। जहाँ भक्ति है हर शब्द में, कथाओं में छुपे हैं दिव्य रहस्य और ज्योतिष देता है जीवन को दिशा। धर्म से जुड़ी हर बातों को जानने के लिए हमारे चैनल स्तुति को सब्सक्राइब करें। चैनल पर जाने के लिए इस लिंक पर क्लिक करें।